वसी इंतजाम किए हैं। दूरदर्शन, डीडी न्यूज और चैनलों पर 4K क्वालिटी में इन तकरीबात को बराह रास्त। अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा तकरीब के मौके पर जनकपुर में सीता जी का मायका इस तकरीब का बेसब्री से मुंतजिर है। वो नेपाल के मध्य प्रदेश में बहुत सी तकरीबों का एहतमाम कर रहा है। जानकी मंदिर ट्रस्ट के उप महंत राम रोशन दास ने बताया है कि जनकपुर में रामलीला का एहतमाम किया जा रहा है। यहाँ राम कथा का पाठ किया जा रहा है और कल मंदिर में 1,25,000 मिट्टी के दिए जलाए जाएंगे। यहाँ के एक बाशिंदे रितेश झा ने काठमांडू के हमारे नामनिगार को बताया कि उनका पूरा खानदान कल अपने घर में दिवाली मनाएगा। यहाँ की एक बाशिंदा बबीता कुमारी ने कहा कि वो कल जानकी मंदिर में पूजा अर्चना करेंगी और अपने घर में दिए जलाएंगे। पूरा